हेलो गाइस, वेलकम बैक टू ट्राइड कैन। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप आपका एंड्रॉयड फ़ोन में 3D रिंगटोन्स आप कैसे यूज़ कर सकते हो एंड पार्टिकुलरली आपका रिंगटोन में आपका किसी भी कॉन्टैक्ट में या अलार्म या कुछ भी नोटिफिकेशन साउंड में आप कैसे 3D रिंगटोन्स आप अप्लाई कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस कमाल की वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखते रहिए। तो इसका जो लिंक है ये जो एप्लीकेशन का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको ज़्यादा कुछ नहीं, आप स्क्रीन पे फॉलो कर सकते हो एंड आपको जस्ट ओपन करना है आपका प्ले स्टोर एंड उसके बाद आपको ये 3D साउंड रिंगटोन वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उसके बाद इसका जो परमिशन वगैरह है उसको आपको अप्रूव करना है एंड उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारा पहले से रिंगटोन्स वगैरह है जो कि है 3D साउंड्स। इसको आप चला कर देखिए एंड इसके बाद यहाँ पर जो 3 डॉट है इस पर आप क्लिक करके आप आपका मेन रिंगटोन या किसी भी कॉन्टैक्ट में भी आप पार्टिकुलरली उस रिंगटोन को आप अप्लाई कर सकते हो। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो काफ़ी कूल एंड इजी इसके इंटरफेस है। किसी भी पार्टिकुलर कॉन्टैक्ट को आप 3D रिंगटोन अप्लाई कर सकते हो एंड गाइज यहाँ पर बहुत सारा 3D रिंगटोन्स अवेलेबल है। आप देख सकते हो रिवर, रेन, ओशियन, मॉस्किटो एंड काफ़ी सारा साउंड यहाँ पर 3D रिंगटोन्स में है। तो गाइस किसी रिंगटोन को आप अगर चेंज करना चाहते हो तो ये क्रॉस वाला आइकन आपको टैप करना है एंड उसके बाद फिर से जिस रिंगटोन को आप चाहते हो उसको आपको फिर से अप्लाई करना है। यहाँ पर सब फेवरेट आइकन भी चूज़ कर सकते हो। तो गाइस ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू गाइस ये वीडियो को पूरा देखने के लिए।